मॉर्निंग बच्चों। ओह नो, यहाँ पर हमारे सारे एनिमल्स को बहुत सारी भूख लगी है। देखो पुकार रहे हैं, पुकार रहे हैं भूख के लिए। ओ नो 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 नो, ओ नो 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 नो, लड़ाई कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं। खाने के लिए कुछ भी नहीं है। चलो हमारे एनिमल्स को कुछ लेके आएंगे। चलो बिट्टू, ये छोटू मोटू है। देखो छोटू मोटू, यहाँ पर छोटू है। देखो सारे बहुत भूख लगी है। छोटू खाने के लिए लेके आओ। हाँ भैया, हाँ भैया, चलो लेके आएंगे। चलो भैया, चलो भैया, चलो भैया, हमारे हमारे सारे गाय को बहुत भूख लगी है भैया। चलो हम खाने के लेके आएंगे भैया। चलो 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 मेरे बड़े भाई, चलो बड़े भाई। ओ नो, गिर गए हो बड़े भाई। चलो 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 हम, चलो भैया, चलो बड़े भैया, चलो हमारी गाय के लिए घास लेके आएंगे खाने के लिए। चलो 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 भैया, चलो चलो, आ जाओ तुम पीछे पीछे आ जाओ भैया, आ जाओ, मैं जा रहा हूँ। अरे नहीं आ रहे हो क्या आप भैया? आप नहीं आ रहे हो? आ जाओ भैया, आ जाओ, जल्दी से आ जाओ, जल्दी आ जाओ। नहीं आ रहे हो भैया? आ रहा हूँ, आ रहा हूँ। यहाँ पर थोड़ा मेरा पैर दर्द हो रहा है, आ रहा हूँ। आप चलो, जल्दी चलो, चलो छोटू चलो जल्दी। हाँ भैया, मैं जा रहा हूँ भैया। हाँ हाँ, तुम चले जाओ, चले जाओ, चले जाओ तुम, मैं भी आ रहा हूँ। हाँ भैया, मैं जा रहा हूँ, आप आ जाओ, पीछे से आ जाओ, मैं जा रहा हूँ। मेरी गाय बहुत भूखी है। घास ले रहा हूँ मेरी गाय के लिए। भैया तो नहीं आए, देखो अभी तक नहीं आए भैया। क्यों नहीं आए पता नहीं। देखो देखो, मैं तो मेरी गाय के लिए सारा घास लेके जाऊंगा। मेरी गाय बहुत पुकार रही है। चलो चलो, मुझे भी घास लेना है। छोटू चलेगा घास लेने के लिए। चलो चलो, हम भी जाएंगे। मेरी भी गाय घास के लिए रो रही है, वरना मेरी मम्मी मारेगी। चलो चलो, हमारी गाय के लिए घास लेके आएंगे। क्या कर रहा है छोटू, क्या कर रहा है? हाँ हाँ भैया, मैं घास ले रहा हूँ, घास ले रहा हूँ, आप भी ले लो जल्दी जल्दी से। हाँ चलो, मैं भी ले रहा हूँ। हाँ हाँ, मैं भी ले रहा हूँ। चलो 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 भैया, आप जल्दी से ले लो। मैं तो ले लिया हूँ, मैं जा रहा हूँ मेरी गाय के लिए। मेरी गाय बहुत पुकार रही है। हाँ हाँ, तू चले जा छोटू, तू चले जा, मैं आ जाऊँगा। चलो भैया, बाय, मैं जा रहा हूँ। भैया पता नहीं, मेरी गाय बहुत भूखी है। चलो चलो, मेरी गाय के लिए डालेंगे। चलो चलो चलो, मैं तो डाल रहा हूँ मेरी गाय के लिए घास। चलो डाल दो। ओ नो, चलो मेरी गाय खा रही, चलो मेरी गाय के लिए डाल दूँगा। लो कोई, खा लो, आप बहुत भूखी है, खा लो, खाओ खाओ। देखो वाह, मेरी गाय तो खा रही है। वाह देखो, भैया तो अभी नहीं आए, पता नहीं मेरे भाई क्यों नहीं आए। चलो भैया, आ जाओ भैया। आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ। चलो चलो, छोटू डाल दिया है। चलो, वरना मम्मी मारेगी मेरी गाय। ओ छोटू खा रही है घास वहाँ। चलो डाल दिया भैया। अच्छा ठीक है। ओ नो नो, मेरी गाय तो पूरा खा रही है। हाँ भैया, खा रही है मेरी गाय। हाँ हाँ, देखो बहुत भूखी है। देखो वाह। चलो, आप तो घर को, आप घर को जाओ भैया, मैं आ रहा हूँ। आप घर को जाओ, वरना मम्मी गुस्सा डांटेगी। जाओ, ठीक है, मैं जा रहा हूँ घर पे। चलो बिट्टू, मैं घर को जा रहा हूँ। छोटू, आप आप गाय को खिला के आप घर को आना। ठीक है भैया, ठीक है, आप जाओ। मम्मी मम्मी, मैंने तो गाय के लिए घास लेके आया है मम्मी। चलो, कहाँ पर रखो मम्मी? यहाँ पर रख दो बिट्टू। चलो मम्मी, मैं तो घास लेके आया हूँ मम्मी। चलो, मुझे खाने के लिए बहुत भूख लगी है मम्मी, खाना दे दो, खाना। हाँ हाँ ठीक है, दे रही हूँ खाना। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, खाना दे लगा रही हूँ खाना। बहुत भूखा है मेरा बच्चा, खाना दे रही हूँ खाना। बेबी दूध पी रहा है। हाँ, दूध पी रहा हूँ भैया, दूध पी रहा हूँ। चलो, खाना लगाती हूँ, आ जाओ। चलो, यहाँ पर बैठ रहा हूँ, खाना लेके आओ मम्मी, खाना लेके आओ। मैं यहाँ पर बैठ रहा हूँ, जल्दी से खाना लेके आओ मम्मी। छोटू आ रहा है वहाँ से, गाय को खाना पानी पिला के आ रहा है। हाँ हाँ ठीक है बेबी, ठीक है, खाना लेके आ रही हूँ मैं। ओहो, छोटा भाई क्या कर रहा है? मेरा छोटा भाई क्या कर रहा है? वाह छोटे बेबी, वाह। कहाँ